चलिए बनाते हैं उबले हुए आलू से बहुत ही टेस्टी स्नैक्स रेसिपी। इसके छिलके को हम नहीं हटाएंगे और इस तरह से स्लाइस में इसे कट कर लेंगे। अब हम इस पर डाल देंगे थोड़ा नमक, कॉर्नफ्लावर डालेंगे और इसे अच्छी तरह से कोट कर देंगे पूरे आलू को इसमें। अब पैन में डाल देंगे थोड़ा तेल, तेल को बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। अब इस तरह से डाल देंगे इसमें आलू को और क्रिस्पी हो जाए तक इसे फ्राई करेंगे। इसे हमने बिल्कुल क्रिस्पी कर लिया है। अब इस पर डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसे। स्नैक्स बनकर बिल्कुल तैयार है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।